हेलो गाइस, आज मैं आपके सामने एक नया टॉय लेके आ चुका हूँ जो कि है गाइस 6 मॉन्स्टर ट्रक। भाई ये 6 मॉन्स्टर ट्रक और गाइस एक ये मेरे पास कार है जो कि ये मॉन्स्टर ट्रक में कन्वर्ट भी हो जाती है। अब मैं आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो गाइस अब मैं इसके फीचर्स बताता हूँ। गाइस सबसे पहले तो गाइस ये आता है गाइस आपको गाइस लगभग 200 रुपीज। तो गाइस मैं भाई साहब एक दुकान पे मैं गया था तो वैसे इसमें मेरे को 200 रुपीज में दिया था, और मैं जब मैं दूसरी दुकान पे गया और ऐसा सेम गाइस 100 रुपए का मिल रहा था। यार ठग लिया यार इसने तो मेरे को, बट कोई बात नहीं, हमको इसने 200 में मैंने बाई किया था, 100 का ही मिल जाता है। उसके बाद आपको ये वाला ट्रक आपको 60 से 100 रुपीज में मिल जाएगा। मैंने इसको 60 रुपीज में मैंने बाई किया है, 100 का ही मिलता है। ये वाला भी 60-100 में मिल जाता है आपको, और ये वाला आपको 120 रुपए का मिल जाता है, 70 का मिल जाता है। मैंने इसको 120 में परचेज किया था। और ये वाला उससे बड़ा है तो ये वाला आपको मिल जाता है 150 रुपए का तब भी, और ये वाला आपको 200 से 300 रुपए में मिल जाएगा। मैंने तो इसको 300 रुपीज में मैंने बाय किया था। तो गाइस अब मैं इसके कलर बताता हूँ गाइस, सारे के कलर। गाइस सबसे पहले तो आप ये देख सकते हो, इधर भाई सब तो ब्राउनिश कलर है और ये तो रेड कलर है। पीछे आप देख सकते हो, पीछे तो ये पूरा ब्लू है और इसके टायर भी ब्लू और इसका जो रिम्स है वो भी ब्लैक कलर है। और ये वाला कलर का ये वाला इसका ट्रक का कलर है गाइस, ये देखो गाइस, आगे गाइस ब्लू है गाइस और पीछे गाइस ये ब्लैक है। इसका टायर भी गाइस, इसका टायर ब्लैक कलर का है और ये जो रिम्स है ये भी व्हाइट कलर के हैं। और ये वाला तो गाइस सेम ही है, इसका टायर है गाइस ब्लैक कलर और इसका रिम्स है गाइस येलो कलर। और गाइस ये वाला गाइस आपको ब्लैक नहीं, ऑरेंज और ये ब्लैक में है। और ये जो नीचे इसका जो टायर है वो आपको ऑरेंज कलर में मिल जाता है टायर, और इसका जो रिम्स है वो ब्लू कलर का। ये भी गाइस सेम ही है। तो गाइस अब मैं इसका कलर बताऊंगा गाइस, इसका भी गाइस ये पूरा गाइस इसका जो बॉडी है गाइस ये बना है गाइस प्लास्टिक से। गाइस ये गाइस ऑरेंज कलर का है, और जो गाइस इसका जो टायर है ना गाइस वो रिम्स गाइस इसका ऑरेंज कलर है, और जो इसका जो टायर है वो ब्लैक कलर का बना है। और पूरा गाइस ऊपर तो ऑरेंज ही है, नीचे व्हाइट है। अब तो गाइस ये जो बटन है गाइस व्हाइट कलर का, ये व्हाइट ही है। इसको खोलेंगे तो गाइस ये जो मॉन्स्टर है गाइस वो भी गाइस आपको ब्लू कलर का मिल जाता है, और ये व्हाइट ही है गाइस। जब ना कोई भी वॉल पे दरवाजे पे ना जब ये टक्कर मारता है तो ये खुल जाता है गाइस, और इसको ऐसे बंद भी कर सकते हैं गाइस। इनके जो भाई साहब ये सारे जो गाइस मॉन्स्टर ट्रक के जो बॉडी है भाई साहब प्लास्टिक से बना हुआ है, और जो गाइस इनका जो सारे मॉन्स्टर ट्रक से जो टायर है गाइस वो रबर से ही बना हुआ है। तो गाइस अगर गाइस आपको गाइस वीडियो पे गाइस मजा आए तो गाइस लाइक और शेयर गाइस जरूर करना। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय बाय। There's a truck that's fast and loud. Mega Russian shout a whole lot louder. Smashing more, he's a savage monster. Primal fury with the predator's fight, but when he's leveled up, he's got more than the predator's bite. Bones shake and creaking it up to 11 hot rod. Heavy metal thrashes, smashes expression. Thrash, smash, when it's time to put the smack down. Skull and crossbones, ready for some action. Thrash and smash, it's time to put the smack down. Faster, blasting, coming in the flash and massive crashes. Gotta go. Mega Russian shout a whole lot louder. Smashing more, he's a savage monster. Primal fury with the predator's fight, but when he's leveled up, he's got more than the predator's bite. Bones shake and creaking it up to 11 hot rod. Heavy metal thrashes, smashes expression. Thrash, smash, when it's time to put the smack down. Skull and crossbones, ready for some action. Thrash and smash, it's time to put the smack down. Faster, blasting, coming in the flash and massive crashes. Gotta go. Mega Russian shout a whole lot louder. Smashing more, he's a savage monster. Primal fury with the predator's fight, but when he's leveled up, he's got more than the predator's bite. Bones shake and creaking it up to 11 hot rod. Heavy metal thrashes, smashes expression.